What's up guys, welcome to Darby Entertainment। और आज सुबह सुबह हम लोग जा रहे हैं साउथ मुंबई। मेरे साथ में जय। तो हम लोग जा रहे हैं बेसिकली एक वीडियो शूट करने जिसमें मेरी फ्रेंड है ट्रैवल इन्फ्लुएंसर। ये वीडियो ट्रैवल रिलेटेड नहीं है, दिस इज लाइक साड़ी का शूट, मॉडलिंग करके लड़की टाइप है। सो जय इज ऑल्सो हेल्पिंग मी वो ट्राई करने वाले कि FPV कर सके। उसको पता नहीं FPV इज अ ड्रोन जो हर डायरेक्शन में होता है एंड इट इज़ मैन्युअल। लाइक अगर आप उसको जॉयस्टिक से नहीं उड़ा रहे हो तो वो नीचे आ जाएगा, राइट। यू हैव टू कंट्रोल इट एवरी टाइम इट इज फ्लाइंग। तो हमारे पास है पूरे दोनों लाइक एक है। सो मेरे पास 2 ड्रोन है, एक बड़ा एक छोटा है। सो हम लोग ट्राई करेंगे कि अगर चांस मिला था, लेकिन साउथ मुंबई में बहुत मुश्किल है। बाजू में नेवी एरिया है, वो से तो देखते मिलता है कि नहीं। तो बेसिकली अभी क्या है कि हम लोग ट्रेन में और हम लोग पहुँच गए सुबह अभी कितने बजे देखिए अराउंड ऑलमोस्ट 8 बज गए और हमको पहुँचना है चांदनी रोड। आपको रहती है वहाँ से हम लोग एक एक्टिवा लेने वाले हैं और एक्टिवा लेके फिर हम लोग हर जगह मुंबई में घूमेंगे और शूट करेंगे। आज के शूट के 2 है मॉडल्स, एक रीची एक दूसरी सोनाली करके है। सो पहले पहुंचते वहाँ पे एक्टिवा उठाते और फिर मैं आपको आगे स्टोरी बताता हूँ। ये बारिश नहीं आनी चाहिए गाइस, बारिश गिर रही है अभी थोड़ी थोड़ी। सो आई होप ये थोड़ा गिर के रुक जाए, नहीं तो फिर शूट कैसे करेंगे। सारे लोकेशन ओपन है। बारिश में ड्रोन उड़ा सकता है तू? नहीं, आई थिंक सो क्लियर हो जाएगा थोड़ा टाइम ओके गाइस, सो हम लोग पहुंच गए अभी चांदनी रोड और जय एक्टिवा चलाएगा धीरे धीरे। तो गाइस, तो आ गई हमारी बर्गमैन और वो डायलॉग किया था, बोल भाई बर्गमैन का। क्या माम किधर जा रहा? अरे वच्छी बुलबुल में 20 का पेट्रोल मारने जा रहा है, फिर 20 का कर रहा खाएंगा, किसी को भी नहीं बताएंगा। हाँ मेरी जान। ट्रेन गो अवे बोल रहा हूँ, इनको तो और आ रहा है। बाल बर्बाद, कपड़े बर्बाद। भाई एक जोर से तो गिरेगा, है ना। सामने बादल से कितने दिखे, एक तो आने वाला है बहुत जोर का। यप लग तो रहा है। अरे तू पार्क कर रहा है, वो तू कहीं उसके पीछे पीछे जा रहा है भाई। ये अरे रुको रुको, तू भी पागल है। अभी दुर्घटना होने वाली थी, वो भाई पार्क कर रहा है और ये उसके पीछे घुसा रहा है और फिर उसने रिवर्स मार दिया। भाई अब देखो जाना है, पता है ना। मुझे थोड़ी पता था भाई कि वो पार्क कर रहा है। आज है ना सब इसके हाथ में। ओके सो गाइस, लड़कियों को और टाइम लगने वाला था रेडी होने के लिए, तो हमने सोचा जाके कुछ खा लेते। बहुत ज़बरदस्त भूख लगी थी सुबह सुबह, तो हम लोग ढूंढने लगे और रास्ते में मिल गया ये इडली वाला। हाँ हाँ, थोड़ा डालो लाल, सांभर कम डालो। ये पकड़ पकड़ पकड़। भाई हाथ से खाना पड़ेगा क्या? हाँ भाई, खून नहीं है तो देसी स्टाइल खाना पड़ेगा, कोई बात नहीं, खा लेंगे। चलो हाथ से खा के दिखा। Come on, do it brother. Hunger you have. देसी आदमी देसी स्टाइल में खा रहा है।
सही लग रहा है खाली रास्ता है ना। मुंबई के रास्ते इतने खाली कभी सिचुएशन हो सकता है। और संडे है ना तो लोग वॉक पे नहीं जा रहे। एक्सपीरियंस नेवर एक्सपीरियंस लाइक दैट। तो सिग्नल पे ऐसा लगा कि हमको राइट मारने मिले। आई थिंक राइट अलाउड नहीं है, आगे से घूमना पड़ेगा। ये देखो राइट नहीं है। शॉर्ट ऑफ डी ओके, उधर जा रहे हैं अपने को इसके ऊपर। बहुत सारे पुलिस वाले। पार्किंग कहाँ करेंगे? पार्किंग एक काम करते हैं, ऐसे राइट अलाउड नहीं है तो कॉल करते हैं। तो आई थिंक ये लोग यहीं पे कहीं पे होने चाहिए। थोड़ा आगे ले ले, इधर मत लगा, इस गाड़ी के आगे लगा, इधर लेफ्ट में लगा। और आई थिंक यहाँ पे लगाना अलाउड भी नहीं है। एक बार वो पुलिस वाले से पूछ लेंगे, ठीक है? Good, how are you? हाय Hi, it's Jay. हाय। रोलिंग एक्शन। थोड़ा स्लो आना, ओके? नॉट वेरी फास्ट। रोलिंग एक्शन। या परफेक्ट। से रिसीव लाइक दिस। Very nice. तभी रुकेगा तब दे बोथ कैन स्टैंड ओवर एंड यू कैन जस्ट रोटेट। व्हाट डू यू थिंक? स्टैंड पे मतलब वो लोग बीच में खड़े रह सकते हैं उधर। हाँ 360 जैसे उधर मत ले, मुझे याद है। रोलिंग एक्शन। भाई पर सोनाली से आने वाली है बारिश। ओके 2 मिनट रुकते। बारिश आ गई। हाँ, हम एक वैसे देख के कुछ नहीं बात यहाँ से करने जाते वाला। थोड़ी देर बाद में। तो गाइस तो हम लोग की शूट के ऊपर पूरा पानी गिर गया है। और क्या बोलता है जय? अनएक्सपेक्टेड रही। हाँ, I mean- और वहाँ पे आपको दिख रहा है कि पता नहीं, देखो यहाँ पे इन लोग जूम कर स्टक है बीच में और मेरा कैमरा उनके पास है। समझे ना आप, ये शॉट बिल्कुल वो अंदर वैसा था, लेकिन ठीक करेंगे तो एक अच्छा शॉट आएगा कि हाँ बाद में करेंगे। अभी आपको क्या इतना अच्छा शॉट देखा हमने, ऐसे हम दोनों ऐसे साथ में। ये संवाद बॉय स्टार्ट फ्रॉम देयर। हाँ, आपका पल्लू नीचे जा रहा है। रोलिंग एंड एक्शन। यूज हर क्लोज अप। देन आप एक थोड़ा सा सोलो भी देखो। हम एक और करते हैं आप। नहीं साथ में ही रहो पर साथ मैं में करते हैं ना हम। हाँ अच्छा, यू आर गोइंग अप। हाँ ठीक है, क्लोज अप कैप्चर। रोलिंग एक्शन। एक्शन। ओके गाइस, तो ये शॉट 2-3 बार लिया था और ये शॉट लेने के बाद में वहाँ पे इमीडिएटली ये स्पोर्ट्स कार्स आ गई जो पार्क कर रहे थे। सो ये हर संडे को मीटअप होता है स्पोर्ट्स कार्स का वगैरह, इवन विंटेज कार्स का। तो हमने यहाँ पे एक शॉट लिया, अच्छा स्टार्टिंग का शॉट तो वही बेस्ट मिला और उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट लोकेशन पे चले गए। आगे
रोलिंग एंड पीछे आ जाओ वो अंकल के रोलिंग एंड एक्शन भाई 1 मिनट रुक जाओ। भागो एंडिंग का पार्ट इसका अच्छा है This is nice. नाइस Nice. 1 second भी hold. और इसमें हम पास भी आ गए कर अभी यहाँ पे क्यूट कुछ करते चलो रोलिंग एक्शन ओके गाइस, तो अभी इसके बाद में जो नेक्स्ट लोकेशन है हम लोग जा रहे हैं कोई वड़ा पाव वाला ढूंढने के लिए और आई थिंक वो गेटवे के पास कहीं मिल सकता है। तो बहुत गर्मी होने लगी भाई, थोड़ी देर पहले इतना बारिश था, अभी वेदर एकदम अजीब सा हो गया। देखो किस तरफ निकल रहा है। तो अपने बाजू में लेफ्ट जाने का उसके पीछे रहो, पता नहीं वो लेफ्ट जा रहा है कि सीधे जा रहा है। हाँ लेफ्ट जाने का। और वो सामने गेटवे, उसकी हालत एकदम खटारा करके रखी है। इतना टाइम कैसे लगा सकते हैं ये लोग कोई चीज़ को साफ करके रखने में? है ना, गवर्नमेंट है ये ब्रो। विद इन 5 डेज कर देना चाहिए भाई, क्योंकि वो ड्यूटी है तुम्हारी सिटी की, वो कोई विजन ही नहीं है यहाँ पे। I'm definitely gonna say it's gonna take more than 5 years to clean that up. लाइक क्या है मतलब, समझ नहीं आ रहा काम क्यों नहीं करते हैं। कौन सा चीज़ नहीं है, लेबर नहीं है, पैसा नहीं है। नहीं पैसा बहुत है लेकिन क्या गलत नहीं है जगह पे मतलब जा ऐसा रहा है। कि गलत जगह पे महीनों से मैं 1 साल के ऊपर होकर देख रहा हूँ, वो वैसा ही लगा के रखा है बाबू और साफ़ सफाई कर रहे हो। 50 लोग को लगा के कर दो साफ, एक ही हफ्ते में, है ना। कितना इजी काम है भाई। 5 दिन वो वहाँ पे क्या फ़ोटो लोगे तुम, वहाँ पे उसकी पूरी ब्यूटी की बजा के रखी है इतने टाइम से। ये हमारा ताज 9/11 भाई, बादल तो बहुत सही लग रहे हैं ये। I know. एपिक है भाई, एपिक। तो ट्राइपॉड नहीं लाया ना। दिस इज़ वेरी वेरी ब्यूटीफुल। सो गाइस, प्लान थोड़ा चेंज हो गया। हम लोग गेटवे गए थे बट वहाँ पे बहुत गाड़ियाँ पार्क है, सो हमने अभी डिसाइड किया है नरीमन पॉइंट जाने का। और ये सामने अभी आएगा नरीमन पॉइंट। स्ट्रेट तो 1 वे है, राइट लेफ्ट। और अब जाना है आई थिंक लेफ़्ट लेके फिर राइट आएगा। लेफ्ट नरीमन पॉइंट और हमको लेफ़्ट जाना है। दिख नहीं रहा है। ठीक है। नाइस Nice? अच्छा तो लग रहा है, अच्छा लग रहा है। हाथ में नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, मस्त है। हाँ कोई बोल whenever you're ready. रोलिंग एंड एक्शन। Yes, अच्छा लगेगा। हर को मैं कर रहा हूँ, सिर्फ वड़ा पाव ये रखो नीचे। पेपर हटा दो। हाँ बस नीचे ही रखो। नहीं, मैं नहीं खा सकती, मैं नहीं खा सकती। ओके, आप चीयर्स करो हाँ थोड़ा पास में आके डील करके। हाँ हाँ ठीक। रोलिंग एंड एक्शन।
फुल मेलोडी, लिटरली मेलोडी को पानी में गाल के देते ना वैसा वाला टेस्ट। अच्छा आ रहा ना लाइक तो बहुत अच्छा है। हाँ बहुत अच्छा फ्रेम है। ओके रोलिंग एंड एक्शन। अभी आपने नहीं मत पियो ना ऐसे ही। रोलिंग मत पियो, मत एंड एक्शन। गाइस सो हम लोग का शूट हो गया खत्म। आ जाओ। So how was the experience? Amazing. Amazing. Thank you. Can't wait for the edit. Yeah, you'll get it soon. Yeah, I hope. Stay tuned. Chalo. No, I'll give you soon. Don't worry. Before going to Thank you Phuket. very Please. Yeah, before that, When are before you going Phuket? 30. What time? टाइम उसके है। पहले वो भी कर चलो दो दिन में हम अप्रूवल कर लेंगे इंस्टेंट वाला। Okay. Bye guys. बाय। थैंक यू। No worries, no worries.